नींबू में लौंग डालकर घर में रख दीजिए, मच्छर नहीं आएंगे। एक ढक्कन मीठी तेल पी लीजिए, कोरोना ठीक हो जाएगा। नहीं नहीं भाई, हम आपको ऐसी फालतू की एडवाइस बिल्कुल भी नहीं देने वाले जिससे जान और माल दोनों का नुकसान। दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम आपको बदलते मौसम से अपने परिवार और अपने बच्चों को बचाने के लिए बहुत से आसान और प्यारी स्वादिष्ट तरकीब या नुस्खा कह सकते हैं, ये सभी बातें हम बताने वाले हैं। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। अब जैसा कि बदलते मौसम की मार बड़े, बूढ़े और बच्चे सभी झेलते हैं, ऐसे में दुनिया में आने वाली नई नई बलाओं और बीमारियों से जहां एक तरफ हमारा जी घबराया रहता है, वहीं ये भी डर रहता है कि इतनी केमिकल्स वाली दवाइयाँ खाना सही है या नहीं, क्योंकि आप भी इन दवाइयों के साइड इफेक्ट से वाकिफ हैं। और इसी डर से निपटने के लिए हम लेकर आए हैं काला गुड़। नहीं, हम होम डिलीवरी नहीं करने वाले, बस आपको इससे जुड़ा एक नुस्खा बता रहे हैं। तो आपको घर में गुड़ यानी कि जैगरी तो होगा ही, तो इसी गुड़ का एक फॉर्म है काला गुड़। और इस बार सर्दियों, गर्मियों और बरसात में ठंडे गर्म की वजह से होने वाली सर्दी खांसी को ये काला गुड़ तुरंत खत्म कर देगा। तो बार बार होने वाली छोटी मोटी सर्दी जुकाम की समस्याओं के लिए हमारे पास घर पर ही उपाय होना बहुत जरूरी है। चिपचिपी गर्मी के बाद अचानक से आने वाली ठंड और ठंड के बाद अचानक से आने वाली सर्दी के कारण कई बार लोगों को जुकाम व खांसी जैसी परेशानियां होने लगती हैं। लेकिन आपको चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि हम आपके लिए एक पूरी तरह से देसी नुस्खा लाए हैं, जिसकी मदद से आप बदलते मौसम में भी खांसी और जुकाम से अपने आप को बचा सकते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया कि काला गुड़, जिसे आम भाषा में पुराना गुड़ भी कहते हैं, बदलते मौसम में आपके लिए काफी फायदेमंद हो सकता है। आइए जानते हैं कैसे। तो आज बहुत से लोग चीनी के बजाय गुड़ लेना ज्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि उसके फायदे बहुत ज्यादा हैं। और कई लोगों को तो खाना खाने के बाद में एक छोटा सा टुकड़ा गुड़ का खाए बिना खाना हजम नहीं होता। लेकिन बहुत ही कम लोग जानते हैं कि काला गुड़ भी बहुत सारे पोषक तत्वों से भरा होता है और इसकी चिपचिपी प्रकृति गले को साफ करने में बेहद कामयाब होती है। अगर बदलते मौसम में आपकी तबीयत भी खराब हो रही है, तो हम आपको बताते हैं कि आप इस गुड़ में क्या मिलाकर ले सकते हैं। हल्दी। पुराने गुड़ को खाकर आप खांसी और बाकी तरह के फ्लू को दूर कर सकते हैं, लेकिन अगर आप उसी गुड़ में अगर हल्दी भी मिला दें तो उसकी शक्ति डबल हो जाती है। ऐसा इसीलिए क्योंकि हल्दी नेचुरल एंटी इंफ्लेमेटरी गुड़ पाए जाते हैं, जो बदलते मौसम में होने वाली हेल्थ प्रॉब्लम्स को दूर करने में काफी फायदेमंद साबित होता है। सौंठ। तो अगर आपके परिवार में किसी के गले में खराश, खांसी या बुखार जैसी समस्या है, तो आप काले गुड़ में थोड़ी सी सौंठ भी मिला सकते हैं। इन दोनों का मिलाकर सेवन करने से आपको सर्दी, जुकाम और बुखार जैसी परेशानियों से बहुत ही जल्द राहत मिलेगी। इतना ही नहीं, आप काले गुड़ का काढ़ा भी बना सकते हैं। जैसा कि किसी को हल्दी या अदरक का टेस्ट नहीं पसंद होता, तो ऐसे में अगर आप गुड़ में कुछ भी मिलाना नहीं चाहते हैं और आपको जल्द से जल्द सर्दी जुकाम से राहत पानी है, तो सबसे अच्छा तरीका है इसका काढ़ा बनाकर पीने का। गुड़ का काढ़ा बनाने के लिए 1 गिलास गर्म पानी को आंच पर रख दीजिए। जब पानी उबलने लगे तो उसमें 50 ग्राम काला गुड़ डाल दे और आंच को धीमा कर दे। 20 से 30 मिनट तक उबलने के बाद उसे उतार ले। ठंडा होने के बाद उसे छान ले और फिर उसे पी। अगर क्वांटिटी ज्यादा है तो आप इसे 1-2 बार करके भी पी सकते हैं। बस इसे जब भी पिए ध्यान रखें कि ये थोड़ा गर्म होना चाहिए। लेकिन सिर्फ घरेलू उपाय ही सब कुछ तो नहीं होता। जिस तरह आजकल अलग अलग तरह की बीमारियां फैल रही हैं, इसीलिए आपको सतर्क रहने की भी जरूरत है। अगर आपको ये लगता है कि आपकी सर्दी, खांसी या बुखार ज्यादा दिनों तक वैसा ही बना हुआ है, तो ऐसे में आपको जल्द से जल्द किसी अच्छे डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए, ताकि किसी भी तरह की कोई रिस्क ना उठानी पड़े। तो दोस्तों, बताए गए उपायों का इस्तेमाल कर हमेशा स्वस्थ रहे, मस्त रहे और खुश रहे। आज की वीडियो हम उम्मीद करते हैं कि आपके लिए बहुत काम की होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो लाइक कीजिएगा और इस वीडियो की जानकारी और इस वीडियो के नुस्खे सभी को जरूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों, इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी हमने इंटरनेट के माध्यम से ली है। इसमें हमारा कोई भी हस्तक्षेप नहीं है। किसी की भी भावनाओं को ठेस पहुंचाना हमारा उद्देश्य बिल्कुल भी नहीं है। यह वीडियो केवल शैक्षिक उद्देश्य से आप सभी को पूरी जानकारी देने के लिए और आप सभी के एंटरटेनमेंट के लिए बनाया गया है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। तो मिलते हैं अगले वीडियो।